छोटा पक्षी अपनी चोंच में टहनियां लेकर अपना घोंसला बनाने के लिए एक ऊंचे घने पेड़ की ओर उड़ रहा है। पेड़ हरी पत्तियों से भरा हुआ है। एक ही छोटा पक्षी अलग अलग मौसम में अपना घोंसला बना रहा है। एक तरफ सूरज की तेज किरणें दिख रही हैं और दूसरी तरफ हल्की बारिश हो रही है, जबकि पक्षी काम करना जारी रखता है। एक मोटे पेड़ की शाखा पर सुरक्षित रूप से बसा एक नरम, आरामदायक घोंसला। घोंसला खूबसूरती से टहनियों से बुना गया है। छोटा पक्षी अंदर शांति से बैठा है